Bismillahirrahmanirrahim. We were working on the topic transmission media और उसमें हमने basically देखे थे wired transmission mediums. In the last lecture we covered coaxial cable, we covered the twisted pair cable and different types of it. So with that thing we are now moving on to the last type of wired media. तो हमारे पास ऑप्टिकल फाइबर केबल जो है दैट इज द लास्ट फिजिकल मीडियम दैट वी आर गोइंग टू कवर. So optical fiber cable is generally a very thin cable, and that thin cable is made up of plastic, either plastic or it is glass. तो जब हम प्लास्टिक की बात करते हैं तो ये नॉर्मल प्लास्टिक की बात नहीं हो रही. इट इज़ बेसिकली वेरी हाई क्वालिटी प्लास्टिक जिसकी शाइनी सर्फेसेस हैं. सो इन प्रिंसिपल आपके पास ऑप्टिकल फाइबर जो है वो बहुत थिन प्लास्टिक या ग्लास केबल होती है, और वो प्लास्टिक या ग्लास केबल क्या कर रही होती है कि आपके जो भी सिग्नल है उसको ऑप्टिकली ट्रांसमिट करती है. तो इट मीन्स कि जब आप ऑप्टिकल फाइबर केबल की बात कर रहे हैं तो वी आर नॉट डीलिंग विद इलेक्ट्रिकल सिचुएशन और इलेक्ट्रिकल टाइप ऑफ सिग्नल, बट वी आर transmitting or transmission information signal in the form of optical pulses और optical waves. तो इस परस्पेक्टिव से ऑप्टिकल फाइबर केबल जो है वो थोड़ी सी डिफरेंट है एज़ कम्पेयर टू अदर गाइडेड मीडिया, जहाँ पे हम ने अभी तक जितनी भी गाइडेड मीडिया देखे हैं ऑल ऑफ देम वर बेसिकली वर्किंग ऑन द प्रिंसिपल्स ऑफ इलेक्ट्रिसिटी. बट ऑप्टिकल फाइबर केबल इज़ द ट्रांसमिशन मीडियम जहाँ पे ऑप्टिकल फिजिकल लॉज एप्लीकेबल होते हैं ऑन द ट्रांसमिशन ऑफ एनी काइंड ऑफ सिग्नल्स. सो जनरली अगर आप इसकी फिजिकल स्ट्रक्चर देखें तो फिजिकल स्ट्रक्चर में ये है कि आपके पास जो सबसे इंटरनल कोर होती है दैट इंटरनल कोर इज़ मेड अप ऑफ वेरी शाइनी ग्लास और हाई क्वालिटी प्लास्टिक. सो इस शाइनी ग्लास या प्लास्टिक की सबसे इम्पॉर्टेंट प्रॉपर्टी ये है कि दैट इट इज़ केपेबल ऑफ रिफ्लेक्टिंग लाइट सिग्नल्स. तो आपके पास अगर आप देखें तो ओवरऑल पूरी की पूरी ये आपके पास इंसुलेटेड है. इसके अंदर आपके पास एक्सटर्नल लाइट नहीं जा सकती. इसके अंदर सिर्फ वही लाइट ट्रैवल कर रही होती है जो आपने बेसिकली ट्रांसमीटर से ट्रांसमिट की होती है. एंड इफ़ आई गो बैक अ लिटिल एफएससी या हम मेट्रिक के पर्सपेक्टिव से बात करें तो हमने एक चीज़ पढ़ी थी टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के पर्सपेक्टिव से. सो टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के पर्सपेक्टिव से होता ही है कि आपके पास ऑप्टिकल फाइबर जो है वो टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन पे काम करता है, विच मीन्स कि लाइट को अपनी शाइनी सरफेस से एक स्पेसिफिक एंगल पे रिफ्लेक्ट करता है बेसिकली आपका ऑप्टिकल फाइबर. सो सिचुएशन ये होती है कि आपने टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन में हम ज़्यादा डिटेल में जाएंगे, लेकिन एक सर्टन टर्म यूज होती थी दैट इज़ नोन एज द क्रिटिकल एंगल. सो आपके पास जो भी लाइट बेसिकली सिचुएशन ये चल रही है कि आपके पास आपका जो ट्रांसमिटेड सिग्नल है इन द फॉर्म ऑफ लाइट वो बेसिकली आपके पास रिफ्लेक्ट होगा फ्रॉम द बाउंड्रीज. तो कुछ इस तरह का पैटर्न बनेगा जिस तरह का आपको सामने फिगर में नज़र आ रहा है. तो इसमें दो चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं. पहली चीज़ ये कि आपके पास जो लाइट इंसिडेंट होगी एट क्रिटिकल एंगल वो बेसिकली रिफ्लेक्ट होगी आपके नेक्स्ट सर्विस के पर्सपेक्टिव से, लेकिन जो लाइट इंसिडेंट होगी लेस देन क्रिटिकल एंगल तो वो बेसिकली एब्जॉर्ब हो जाएगी आपके आउटर कोर में या बेसिकली जैकेट में एब्जॉर्ब हो जाएगी. तो इस पर्सपेक्टिव से व्हाट वी आर गोइंग टू do is that we try to transmit our information in the form of light at a specific angle, and that specific angle is basically suited for total internal reflection, and our light signal travels the distance in the form of light और बेसिकली आपके दो बाउंड्रीज से वो रिफ्लेक्ट होता हुआ टाइम एंड अगेन रिफ्लेक्ट होगा और इट इज़ गोइंग टू रीच द रिसीवर. और बेसिक फिजिकल लॉज के हिसाब से अगर मैं दोबारा बात करूं तो हमने ये फिजिक्स में पहले भी पढ़ चुके हैं कि जो एंगल ऑफ इंसिडेंस है वो एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन के इक्वल होता है. तो हम टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन वाला पूरे का पूरा जो प्रिंसिपल है उसको फॉलो करेंगे यहाँ पे. अब जनरली होता ही है कि अगर आप एक बिल्कुल बेसिक लेवल पे ऑप्टिकल फाइबर को देखें तो इट इज़ अ वेरी थिन हेयर लाइक स्ट्रक्चर होते हैं जनरली. So what is done is that these small optical fiber cables are bundled together to make a bigger optical fiber. तो ओवरऑल होता है कि आपके पास पूरी जो एक बड़ी ऑप्टिकल फाइबर की केबल है जो कि हाई कैपेसिटी मीडियम के तौर पे यूज़ होती है. इट इज़ नथिंग बट बेसिकली
अ बंडल ऑफ वेरी स्मॉल ऑप्टिकल फाइबर केबल जो कि यूज़ हो रही होती हैं। उसके अंदर फिर उसकी अपनी एक डायनामिक्स है कि आप किस तरह से मल्टीपल ऑप्टिकल फाइबर केबल्स को बंडल अप करते हो, उसके दरमियान सिग्नल किस तरह से ट्रांसमिट होगा, ये सारी की सारी चीज़ें बेसिकली एक पूरा डिटेल मैन्युफैक्चरिंग के पर्सपेक्टिव से पूरी की पूरी डिटेल और फिर उसकी इंस्टॉलेशन के पर्सपेक्टिव से पूरी की पूरी डिटेल यूज़ होती है। अगर आप एक और चीज़ देखें तो हमने जो इम्पोर्टेंट चीज़ बात की है यहाँ पे, दैट इम्पॉर्टेंट थिंग इज दैट आर इंफॉर्मेशन इज ट्रैवलिंग इन द फॉर्म ऑफ लाइट, बट इफ़ यू टॉक अबाउट द इंफॉर्मेशन सोर्सेज, तो हमने बेसिकली 3 तरह के सोर्सेज देखे थे। वन वॉज कि आपके पास एनालॉग सोर्स है, दूसरा था कि आपके पास टेक्सचुअल सोर्स है और तीसरा था आपके पास डिजिटल सोर्स है। तो जर्नी हम डिजिटल ट्रांसमिशन ही कर रहे होते हैं ऑप्टिकल फाइबर पे। तो इस पर्सपेक्टिव से आप देखें तो ओवरऑल योर ओरिजिनल सिग्नल दैट योर इंफॉर्मेशन सोर्स इज जनरेटिंग और आफ्टर सर्टन प्रोसेसिंग your original information signal is usually in the form of electrical pulses or electrical voltages. And if you look at this optical fiber is not capable of handling the electrical signal, but it is capable of handling only the optical signal. So it means if I want to transmit my information in the form of optical pulses, what I need to do is I need to have an interface, or I need to have a conversion at the transmitter as well as the receiver. So if my original source is generating the information, or I am creating the information in the form of electrical pulses, I need to convert that electrical signal into the form of light. So when you talk about the transmitters in terms of optical fiber cable, so when you are talking about a system that is based on optical fiber communication, then you need a transmitter which is capable of transforming those electrical signal into optical signal. So होता ही है कि आपके पास जो भी इलेक्ट्रिकल सिग्नल है उसको आप कन्वर्ट करते हो यूजिंग सर्टन टाइप ऑफ डिवाइसेस। और अगर बिल्कुल बेसिक लेवल पे मैं देखूं तो आपका लाइट इमिटिंग डायोड और सिंपली स्पीकिंग एलईडी जो है दैट इज द ट्रांसमीटर इन द केस ऑफ ऑप्टिकल फाइबर केबल, कि आप अपने इलेक्ट्रिकल सिग्नल के थ्रू बेसिकली एलईडी की एक सर्टन कन्फिगरेशन से उसको ऑन ऑफ करते हो और उसमें से बेसिकली जो लाइट इमिट होती है दैट लाइट इज बेसिकली सेंट ऑन टू योर ऑप्टिकल फाइबर और वो ट्रांसमिट होती है। एलईडी थोड़ा सा लेस सोफिस्टिकेटेड ट्रांसमीटर है, बट जनरली जो रियल वर्ल्ड में यूज़ होता है मोस्ट ऑफ द टाइम वी आर यूजिंग द लेज़र्स। तो लेज़र जो हम यूज़ करते हैं बेसिकली लेज़र को प्रॉपरली ऑपरेट किया जाता है एक सर्टन पैटर्न पे, और वो पैटर्न बेसिकली गवर्न हो रहा होता है आपके ओरिजिनल सिग्नल के फॉर्मेट पे जो इलेक्ट्रिकल है। सो आपकी इलेक्ट्रिकल एनर्जी इज बेसिकली बीइंग कन्वर्टेड इनटू ऑप्टिकल एनर्जी यूजिंग सम काइंड ऑफ ट्रांसड्यूसर। और यहाँ पे ट्रांसड्यूसर की जो बिल्कुल बेसिक और रॉ एग्जांपल है वो एलईडी है, लेकिन जो एडवांस लेवल पे यूज़ होती है, जो प्रैक्टिकल लेवल पे यूज़ होती है वो बेसिकली लेज़र हैं। सो इट मीन्स अगर आपके पास ट्रांसमीटर है तो ट्रांसमीटर पे आप बेसिकली इलेक्ट्रिकल सिग्नल को कन्वर्ट करें इन द फॉर्म ऑफ ऑप्टिकल सिग्नल। सो जिस तरह आपने ट्रांसमीटर पे ये कन्वर्जन की है, इसी तरह की कन्वर्जन आपको बेसिकली एट द रिसीवर भी चाहिए होगी। द रीज़न इज़ कि जब आप रिसीवर की बात करते हैं तो आपने अगेन जो ओरिजिनल सिग्नल इलेक्ट्रिकल फॉर्म में आपने जनरेट किया था और ट्रांसमिट किया उसको ऑप्टिकल फॉर्म में, तो व्हेन इट विल रीच द रिसीवर you are going to convert it back into electrical format. So when you have to convert an optical signal into an electrical signal, तो आपको अगेन इसी तरह जो फोटो सेंसिटिव डिवाइसेस हैं वो चाहिए होंगी। तो जनरली हम जब रिसीवर के तौर पे यूज़ करते हैं तो हम फोटो डायोड को यूज़ करते हैं। तो फोटो डायोड इज़ अ डायोड जो कि लाइट एनर्जी के प्रिंसिपल पे काम करता है। जब लाइट ज़्यादा होगी तो उसमें इलेक्ट्रिकल करंट और वोल्टेजेस की एक डिफरेंट सिचुएशन होती है एज़ कम्पेयर टू व्हेन इट इज़ नॉट प्रेजेंट। सो आपका जो फोटो डायोड है दैट इज़ द वेरी बेसिक फॉर्म ऑफ ऑप्टिकल रिसीवर जो कि हम फाइबर ऑप्टिकल सिस्टम्स में यूज़ करते हैं। सो वंस यू हैव गॉट योर ऑप्टिकल सिग्नल एट द रिसीवर, you make it fall onto a photodiode, and that photodiode is going to generate a voltage that is proportional to your incident light. तो इस perspective से आपको जो electrical signal है you can achieve that at the receiver using a photodiode.
सो ओवरऑल सिचुएशन ये है कि ऑप्टिकल फाइबर केबल पे आपको बेसिकली इलेक्ट्रिकल टू ऑप्टिकल और ट्रांसमीटर पे इलेक्ट्रिकल टू ऑप्टिकल और रिसीवर पे ऑप्टिकल टू इलेक्ट्रिकल इंटरफेसेस चाहिए होंगे। तो इस पर्सपेक्टिव से फोटो डायोड आप यूज़ करते हैं रिसीवर पे, और अगर आप ट्रांसमीटर के पर्सपेक्टिव से बात करें तो यू यूज़ एलईडी और लेजर्स। तो ऑप्टिकल फाइबर केबल इज़ समथिंग लाइक दिस। तो अगर मैं आगे चलूँ ऑन द ऑप्टिकल फाइबर केबल, so what I have is here is it is basically the pros and cons of optical fiber cable. Yes, here it is. So if I talk about the advantages and disadvantages of optical fiber cable, the greatest advantage is your capacity. सो अगर आपको याद हो तो पुराने ज़माने में हम जब टेलीफोन केबल यूज़ कर रहे होते थे, डायल अप कनेक्शन यूज़ कर रहे होते थे, वहाँ पे स्पीड्स बहुत स्लो थी। उस ज़माने में आपके पास ऑप्टिकल फाइबर केबल इतनी एडवांस लेवल पे यूज़ नहीं हो रही थी। सो ऑप्टिकल फाइबर केबल ये करती है, चूँकि आपके पास बहुत सी स्मॉल ऑप्टिकल फाइबर केबल जब हेयर टाइप ऑप्टिकल फाइबर बंडल टुगेदर होती हैं, तो उसकी वजह से सिचुएशन ये होती है कि आपका इन जनरल आपके पास जो ऑप्टिकल फाइबर है वो आपको एक ग्रेटर कैपेसिटी देती है। इसका मतलब है कि आपके पास बैंडविड्थ भी ज़्यादा अवेलेबल है, एंड बिकॉज यू हैव गॉट मोर बैंडविड्थ अवेलेबल you can transmit data at a faster rate, which means you are going to have a higher data rate. और जनरली जो डेटा रेट है ऑप्टिकल फाइबर का जो कमर्शियल लेवल पे यूज़ होती है वो गीगाबिट पर सेकंड में है। Then if you look at the physical nature of it, then optical fiber cables are generally small sized and they are lightweight. And the other thing is the advantage that is very important is the lower attenuation of the signal. तो आपके पास अगर ऑप्टिकल फाइबर केबल है अच्छी क्वालिटी की, एंड इट हैज़ गॉट अ गुड ग्लास और प्लास्टिक कोर, और उस पर प्रॉपरली डिज़ाइन किया गया है, तो वो आपके पास अटेनुएशन बड़ी कम देगी। उसकी वजह यह है कि आपके पास एक्सटर्नल फैक्टर्स नहीं है इतने ज़्यादा। इंसुलेशन जनरली अच्छी होती है, ऑल्दो परफेक्ट नहीं होती, लेकिन फिर भी इंसुलेशन काफ़ी बेहतर होती है। जो लाइट है वो आपकी कन्फाइंड रहती है, और चूँकि आपके पास मटेरियल भी कंट्रोल्ड है और ओवरऑल इसके फिजिकल प्रॉपर्टीज़ ऐसी हैं कि जो लाइट है वो एटेनुएट कम होती है, तो इट मीन्स ओवर द लॉन्गर डिस्टेंस यू आर गोइंग टू एक्सपीरियंस लेसर एटेनुएशन ऑफ योर सिग्नल। और अगेन यहाँ पे मैं दोबारा आपको रिमाइंड करवाऊंगा दैट वी आर टॉकिंग अबाउट द एटेनुएशन इन द ऑप्टिकल डोमेन, वी आर नॉट टॉकिंग अबाउट द एटेनुएशन इन इलेक्ट्रिकल डोमेन, बिकॉज हम यहाँ पे जब ऑप्टिकल फाइबर की बात करते हैं तो बेसिकली आपके जो जितने भी प्रिंसिपल हैं, फिजिकल लॉज हैं, वो सारे के सारे ऑप्टिकल डोमेन के अप्लाई होंगे इस पर। देन अ वेरी ग्रेट advantage of optical fiber cable is its better immunity to environmental interferences। और इसकी अंडरलाइंग एक बहुत बेसिक सी रीज़न है। जनरली आपकी ऑप्टिकल फाइबर केबल जो है उसकी नॉइज़ इम्यूनिटी नॉर्मल कंडक्टर से या नॉर्मल वायर मीडिया से बहुत ज़्यादा होती है। द रीज़न इज़ कि आप जब सिग्नल ट्रांसमिट कर रहे हैं ऑन टू एन ऑप्टिकल फाइबर केबल, सो बेसिकली यू आर ट्रांसमिटिंग दैट signal in the form of light, if you really talk about the transmission onto that optical fiber। तो आप जब किसी भी ऑप्टिकल फाइबर पे ट्रांसमिशन कर रहे हैं, यू आर बेसिकली ट्रांसमिटिंग इन द फॉर्म ऑफ लाइट, एंड इफ़ यू लुक क्लोजली तो जनरली हमारे पास जितने इंटरफेरेंस के सोर्सेज और जितने नॉइज़ के सोर्सेज होते हैं वो सारे के सारे जनरली इलेक्ट्रिकल सिग्नल जनरेट कर रहे हैं। सो अगर आप अपना सिग्नल ट्रांसमिट कर रहे हैं ऑप्टिकल डोमेन में, एंड द नॉइज़, most of the noise that is present in your environment is of electrical nature, then definitely you are going to have the advantage कि आपको जो इलेक्ट्रिकल सिग्नल है वो ऑप्टिकल डोमेन के साथ इंटरफेयर नहीं करेगा, क्योंकि दोनों दो डिफरेंट डोमेन में ऑपरेट कर रहे हैं। तो इस एक मेजर फैक्टर की वजह से आपके पास ऑप्टिकल फाइबर जो है दैट हैज़ द बेटर नॉइज इम्यूनिटी एज to the environmental interference as compared to any other wired media। और बेसिक उसकी सिचुएशन ये कि आप बेसिकली दो डोमेन का डिफरेंस को एक्सप्लॉइट कर रहे होते हैं यहाँ पे। अनदर थिंग इज ऑप्टिकल फाइबर केबल के केस में अगर देखें तो हाईली सिक्योर है और टैप डिफिकल्टी बहुत ज़्यादा है। और मसला ये है, इनफैक्ट एडवांटेज इसका ये है कि आप जब भी बात करते हैं ऑप्टिकल फाइबर केबल की,
तो आप उसको टैप बड़ी इजीली नहीं कर सकते। इफ़ आई टॉक अबाउट अ रियल लाइफ एग्जांपल, तो जनरली हम ये करते ही हैं, जो हमने घरों में बहुत दफ़ा एक्सपीरियंस किया है, दैट इफ़ यू वांट टू कनेक्ट मल्टीपल टेलीविजन्स टू कोएक्सियल केबल, तो आप सिंपली ये करते हैं कि एक स्प्लिटर लगाते हैं, स्प्लिटर पे प्रॉपरली कनेक्शन करते हैं, और आप हार्डली 200 to 300 रुपीज़ स्पेंड करके ख़ुद अपने घर पे बेसिकली सिग्नल को स्प्लिट करके अपने डिफरेंट टेलीविजन से कनेक्ट कर लेते हैं। तो इसका मतलब है कि आप टैप कर रहे हैं, या आप बेसिकली उसमें अगर आप एक कनेक्ट कर रहे हैं एक्स्ट्रा कनेक्शन, तो दैट इज़ वेरी इजी। आप मतलब एक लेमैन भी थोड़ी सी बेसिक अंडरस्टैंडिंग के साथ सारे काम को कर सकता है। लेकिन अगर आप ऑप्टिकल फाइबर की बात करेंगे, तो ऑप्टिकल फाइबर में दिस इज़ नॉट पॉसिबल, बिकॉज ऑप्टिकल फाइबर के लिए चूँकि ऑप्टिकल डोमेन यूज़ हो रही है, उसके लिए आपको एक स्पेशल इंटरफेस चाहिए। ट्रांसमीटर रिसीवर दोनों जगहों पे इंटरफेस यूज़ हो रहा है, तो ये नहीं हो सकता कि जैसे हम कोएक्सियल केबल में करते हैं कि सिंपल हमने केबल हमने छीली और उसको हमने कनेक्शन कर दिया, फिजिकल कनेक्शन करके, और हमारा सिग्नल जो है वो स्प्लिट हो गया और मल्टीपल रिसीवर्स पे चला गया। ऑप्टिकल फाइबर में आप ये काम नहीं कर सकते, बिकॉज एट द रिसीवर यू नीड अ स्पेशल टाइप ऑफ इंटरफेस जो कि ऑप्टिकल सिग्नल को कन्वर्ट करेगा वापस इलेक्ट्रिकल सिग्नल में। और जनरली वो मार्केट में अवेलेबल होने के बावजूद लोग उसको इसलिए यूज़ नहीं करते कि उसके लिए आपको बड़ा स्पेसिफिक और हाईली स्पेशलाइज किस्म का नॉलेज चाहिए, जो कि जनरली नहीं होता। तो इस पर्सपेक्टिव से आपके पास जितने भी ट्रांसमिशन मीडियम हैं, तो अगर आप इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी के पर्सपेक्टिव से देखें, तो ऑप्टिकल फाइबर केबल जो है दैट इज़ वन ऑफ द सेफेस्ट ऑप्शन। उसकी वजह है कि इसके लिए हाईली स्पेशलाइज्ड इक्विपमेंट और हाईली स्पेशलाइज्ड स्किल्स चाहिए इसको टैप करने के लिए, जबकि ऑन द अदर हैंड आप बाकी सारे केबल्स को अगर टैप करना चाहते हो, दैट इज़ वेरी ईजी। एक और एग्जांपल दूंगा ऑफ द ओल्ड टाइम्स, कि जब पुराने ज़माने में सिंपल कॉपर कंडक्टर यूज़ होता था आपके टेलीफोन लाइंस के लिए, तो वहाँ पे ये बहुत कॉमन सिचुएशन होती थी कि लोग कुंडे डाल के डिफरेंट टेलीफोन लाइंस में बेसिकली कनेक्शन करके कॉल्स करते थे। दैट इज़ बेसिकली वेरी ईजी। तो क्या आप सिंपल कॉपर कंडक्टर है, उसमें दो तारें थोड़ा सा भी इलेक्ट्रिकल कॉन्टैक्ट डेवलप करें और उसके साथ फ़ोन सेट लगाएं, तो यू कैन ईजिली यूज़ दो दैट कम्युनिकेशन सिस्टम, या उस मीडिया को टैप करना बड़ा आसान है। और पुराने ज़माने में एक बड़ा मसला भी हुआ करता था कि आपके फ़ोन्स टैप कई दफ़ा हो जाते थे, और समटाइम्स बिल भी आपका ज़्यादा आ रहा है और आपने कॉल्स भी नहीं की। तो ये डेफिनेटली ये एस्पेक्ट्स भी हैं ऑप्टिकल फाइबर केबल में, कि अब अगर आपकी टेलीफोन कॉल अगर ऑप्टिकल फाइबर के थ्रू राउट हो रही है, तो उसको टैप करना इतना आसान नहीं है। एंड इफ़ लेट्स टॉक अबाउट सम डिसएडवांटेज ऑफ ऑप्टिकल फाइबर केबल। तो सबसे पहला डिसएडवांटेज जो है वो जनरली शॉर्ट कम्युनिकेशन के पर्सपेक्टिव से, क्योंकि मैं शॉर्ट डिस्टेंस कम्युनिकेशन करने जा रहा हूँ, देन इट इज़ गोइंग टू बी एक्सपेंसिव इफ़ आई वांट टू यूज़ द ऑप्टिकल फाइबर। तो ऑप्टिकल फाइबर को यूज़ करने के लिए एक सर्टेन मिनिमम अमाउंट ऑफ डिस्टेंस भी रिक्वायर्ड है। उसकी वजह यह है कि आपकी जो एक्सपेंसेस हैं, उस एक्सपेंसेस को मीट करने के लिए या उनको बेसिकली रिकवर करने के लिए आप उसको एक शॉर्ट डिस्टेंस पे ट्रांसमिट नहीं कर सकते। डेफिनेटली आप टेक्निकली पॉसिबल है, लेकिन फाइनेंशियली वायबल नहीं होता। तो इसलिए अगर आप शॉर्ट डिस्टेंस ट्रांसमिशन कर रहे हैं यूजिंग ऑप्टिकल फाइबर केबल, देन इट्स गोइंग टू बी क्वाइट एक्सपेंसिव। सेकेंड डिसएडवांटेज इज दैट यू नीड टू हैव हाईली स्किल्ड इंस्टॉलर्स रिक्वायर्ड आपको होते हैं इंस्टॉलेशन के लिए। द बेसिक आइडिया इज़ कि अगर आपने ऑप्टिकल फाइबर केबल बिछानी है, तो उसको चूँकि टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के पर्सपेक्टिव से होता है, और अगर आपने कभी देखा हो तो प्रॉपर नॉर्मल केबल्स को तो हम शायद ग्राउंड डिग करके स्ट्रेट अवे अंदर डालते हैं और ऊपर मिट्टी डाल देते हैं, बट ऑप्टिकल फाइबर केबल में जनरली इस तरह से किया नहीं जाता। इनके लिए स्पेशल आप कह सकते हैं कि ग्राउंड के अंदर प्रॉपर इंस्टॉलेशन की जाती है, जो इस पूरी केबल को बिल्कुल स्ट्रेट रख के लेके आ रहा होता है। तो आपके पास बेसिकली डिफरेंट सपोर्ट्स होती हैं, वो सर्टेन सपोर्ट्स जो हैं वो ग्राउंड के अंदर इस ऑप्टिकल फाइबर केबल को लेके जा रही होती हैं। और एक और चीज़ अगर आप देखें, तो जब नॉर्मल केबल को तो आप किसी भी एंगल पे किसी भी तरीके से बेंड दे सकते हैं, कोई मसला नहीं होता, लेकिन जब आप बात करते हैं ऑप्टिकल फाइबर केबल की, तो वी आर टॉकिंग अबाउट टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। तो इस पर्सपेक्टिव से जब ऑप्टिकल फाइबर केबल के लिए ग्राउंड में केबल ले की जाती है, तो उस पर बेंड देने के लिए भी आपको एक स्पेशलाइज्ड किस्म का स्पेसिफिक एंगल चाहिए। आप उसको किसी भी आम वायर की तरह टर्न नहीं कर सकते।
तो इन जनरल आपके पास जो ऑप्टिकल फाइबर केबल है उसकी केबल लेइंग के लिए और उसकी इंस्टॉलेशन के लिए आपको बड़े स्किल्ड और हाईली एडवांस किस्म के ट्रेंड लोग चाहिए होते हैं। तो इस वजह से डिसएडवांटेज ये इसलिए है कि डेफिनेटली जब आप हाईली स्किल्ड लेबर की बात करते हैं तो वो इन टर्म्स ऑफ फाइनेंशियल एक्सपेंसिव भी होगी। फिर ट्रेनिंग के परस्पेक्टिव से देयर वुड बी फ्यू पीपल जो प्रॉपरली उसकी ट्रेनिंग जिनके पास होगी और जिनके पास हैंड ऑन एक्सपीरियंस होगा। तो इस परस्पेक्टिव से जो इंस्टॉलर्स हैं दे आर एक्सपेंसिव बोथ इन टर्म्स ऑफ finances and in terms of training and specialization. Another disadvantage of optical fiber is that addition of more nodes is difficult. Again मैं दोबारा वही एग्जांपल दूंगा आपको जो टेलीविज़न वाली हम बार बार कोट कर रहे हैं। अगर आप ऑप्टिकल फाइबर में नोड्स ऐड करना चाहते हो डैट इज़ नॉट वेरी इजी। उसकी वजह ये है कि आप जब सिस्टम को डिज़ाइन करते हो तो इन जनरल आपने अगर एक सर्टन कैपेसिटी का सिस्टम डिज़ाइन किया जिसमें ट्रांसमिशन चैनल या ट्रांसमिशन मीडियम जो यूज़ हो रहा है दैट इज़ द ऑप्टिकल फाइबर केबल, देन इन ऑर्डर टू ऐड मोर नोड्स टू इट, अगर आपको सिस्टम को एक्सपैंड करना है तो आपको नॉर्मल कोएक्सियल केबल बेस्ड या आपके पास जो ट्विस्टेड पेयर केबल बेस्ड जो सिस्टम है उनसे बहुत ज़्यादा आपको डिफ़िकल्टी फेस करनी पड़ेगी इफ़ यू वांट टू एक्सपैंड दैट सिस्टम। तो इस परस्पेक्टिव से भी एक बहुत बड़ा डिसएडवांटेज है कि आपने अगर ऑप्टिकल फाइबर केबल वाला एक सिस्टम बिछाया हुआ और वो अपनी मैक्सिमम कैपेसिटी पे पहुंच गया, यू वांट टू इंक्रीज द कैपेसिटी ऑफ दैट सिस्टम, you want to increase the nodes in the system, then it is quite difficult and expensive both in terms of time, speciality as well as finances. So this was the optical fiber cable, and with this optical fiber cable we are done with the wired media. So now we have to move on to wireless media. So wireless media के लिए हम basic start करेंगे basic definition से। सो अभी तक जितनी भी चीज़ें हमने देखी थी जो मीडियम के पर्सपेक्टिव से देखी हैं, वी हैव टॉक्ड अबाउट द मीडियम और द मीडिया और द चैनल दैट वर बेसिकली हैविंग अ फिजिकल बाउंड्री जो हमें जर्नली नज़र आ रही होती है। तो इस टाइप की मीडियम्स को वी जर्नली कैटेगराइज देम एज द वाइड मीडिया, बट वायरलेस और अनगाइडेड मीडिया भी हमारे पास अवेलेबल है। तो इन प्रिंसिपल आपके पास हम जब भी ट्रांसमिशन करते हैं इंफॉर्मेशन की ओवर द एयर तो वी कॉल इट द वायरलेस ट्रांसमिशन। तो वन थिंग इज़ वेरी इंपॉर्टेंट हेयर कि आपके पास जब ओवर द एयर ट्रांसमिशन है तो इसका मतलब ये है कि आपके पास यही एक जो फ्री स्पेस कह लें आप, ये जो बेसिकली एयर आपके पास जो हम नॉर्मल इन्वायरमेंट है हमारा जिसमें आपकी एयर है और सारे डिफरेंट टाइप की गैसेस वगैरह अवेलेबल हैं। तो इस जिस मीडियम में हम बेसिकली चल रहे हैं तो ओवर द एयर ट्रांसमिशन का मतलब है कि आप कोई फिजिकल बाउंड्री डिफाइन नहीं कर रहे, उसकी कोई फिजिकल शेप नहीं है, उसकी कोई फिजिकल कन्फाइनमेंट नहीं है। तो आप जो भी ट्रांसमिशन कर रहे हैं वो वायरलेसली हो रही है, इट मीन्स वो ओवर द एयर जा रही है। तो इस परस्पेक्टिव से वायरलेस ट्रांसमिशन मीडियम वो हैं जो बाउंडेड नहीं है, जिनकी कोई बाउंड्री नहीं है, जो गाइडेड नहीं है। अनगाइडेड मीडिया भी हम इसको कहते हैं। तो वायरलेस ट्रांसमिशन मीडियम को वायरलेस मीडिया भी कहते हैं, अनगाइडेड मीडिया भी कहते हैं। और द बेसिक रीज़न फॉर कॉलिंग इट अनगाइडेड मीडिया है कि आपने बेसिकली एक वो फिजिकल कन्फाइनमेंट वाला जो कॉन्सेप्ट है कि आपने एक सर्टन बाउंड्री के अंदर एक सर्टन फिजिकल एंटिटी के अंदर अपने सिग्नल को कन्फाइन किया और आप उसको एक सर्टन पाथ पे गाइड करते हैं। वो वायरलेस मीडियम में ऐसा कुछ नहीं होता, क्योंकि वायरलेस मीडियम में आप जब ट्रांसमिट करते हो तो इट इज़ टोटली अनगाइडेड। वो जो ट्रांसमिटेड सिग्नल है इट कैन गो इन एनी डायरेक्शन, इट कैन गो इन एट एनी एंगल, और कोई भी सिचुएशन उसके साथ हो सकती है। तो इस परस्पेक्टिव से हम वायरलेस ट्रांसमिशन मीडिया को अनगाइडेड मीडिया भी कहते हैं। सो अब प्रॉब्लम्स ये हैं। सो व्हेन यू आर टॉकिंग अबाउट द वाइड मीडिया, द very big advantage of wide media is that you have got physical confinement for the signal. So आपके जो सिग्नल किसी भी अगर गाइडेड मीडिया पे या वाइड मीडिया पे जा रहा है, और अगर आपने वो वाइड मीडिया या वो कॉपर वायर फॉर एग्जांपल और ट्विस्टेड पेयर केबल और लेट्स से कोएक्सियल केबल और ऑप्टिकल फाइबर केबल किसी भी टाइप की केबल है एंड यू नो द प्रॉपर्टीज, तो आपको एटलीस्ट अंदाज़ा होगा कि वॉट एवर चैनल दैट यू आर यूजिंग हैज सर्टन फिजिकल प्रॉपर्टीज, और उन फिजिकल प्रॉपर्टीज को स्टडी करके व्हाट यू कैन डू इज यू कैन इन्फर के
ये सर्टन फिजिकल प्रॉपर्टी है, इसका सर्टन पैरामीटर मेरे सिग्नल ट्रांसमिशन को किस तरह इफेक्ट करेगा। तो इट मीन्स कि आप जब गाइडेड मीडिया की बात करते हैं तो गाइडेड मीडिया में आपके पास एक बहुत बड़ा एडवांटेज ये है कि आपने चूँकि एक फ़िज़िकल मीडियम खुद बनाया है, उस फिज़िकल मीडियम की प्रॉपर्टीज़ आपको पता है, उस फिज़िकल मीडियम की आपको सिचुएशन पता है कि एग्जैक्टली क्या सिचुएशन चल रही है, उसके पैरामीटर्स आपको पता है, उसकी मॉडलिंग आपने की हुई है, और दे आर नॉट गोइंग टू चेंज इन जर्नल, क्योंकि वो एक प्रॉपर गाइडेड मीडिया और उसकी एक सर्टन फिजिकल प्रॉपर्टीज है। But if you talk about the wireless transmission medium, then there is one very big problem कि आपके पास जो wireless media है, it is susceptible to every kind of interference, it is susceptible to every kind of noise, it is susceptible to every kind of variation that is going to happen in the air. तो लेट से आप वायरलेसली ट्रांसमिट कर रहे हैं तो सबसे मेजर ससेप्टेबिलिटी आपके एटमॉस्फेरिक इफेक्ट्स हैं। तो लेट से बारिश अगर हो जाती है देन डेफिनेटली ओवर द एरिया आपके पास जो आपका वायरलेस मीडियम है उसमें मॉइस्चर कंटेंट इंक्रीज कर जाता है या डिक्रीज कर जाता है अगर सनलाइट बहुत ज़्यादा है। सो रेन, सनलाइट, ये सारी की सारी सिचुएशन बड़ी चेंज कर दी है। उसके बाद एटमॉस्फेरिक वेरिएशंस बड़ी आपकी वेरिएशन करती हैं ओवरऑल चैनल की कंडीशंस में। तो इस पर्सपेक्टिव से अगर आप देखें तो आपकी जो सिग्नल है दैट इज बीइंग ट्रांसमिटेड इन द फॉर्म ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स। So if you are transmitting your signal in the form of electromagnetic waves and your electromagnetic waves are going through the air and that air is basically susceptible to rain, that air is susceptible to atmospheric variation, then definitely a variation in humidity levels, variation in moisture content, variation in cloud cover, variation in your sunlight or intensity and heat and everything, that is going to affect your signal. और अगेन आपके कंट्रोल में ये सारी चीज़ें नहीं हैं। बेसिक आइडिया है कि आप जब वायरलेस ट्रांसमिशन कर रहे हैं तो ये आपके कंट्रोल में नहीं है। बारिश आप कंट्रोल नहीं कर सकते, आप एटमॉस्फेरिक वेरिएशन को कंट्रोल नहीं कर सकते। देयर आर सर्टेन नेचुरल प्रोसेसेस दैट आर बियॉन्ड योर कंट्रोल। तो इस पर्सपेक्टिव में सबसे बड़े मसले मसाइल जो वायरलेस मीडिया में हम फेस करते हैं वो सारे के सारे ये हैं। इसके बाद एक और चीज़ अगर आप देखें गाइडेड और नॉन गाइडेड या अनगाइडेड में आप देखें तो एक बहुत और एडवांटेज कह लें या डिसएडवांटेज कह लें, वॉट एवर यू वांट टू कॉल इट, लेकिन एक बहुत बड़ा डिफरेंस ये है कि व्हेन यू आर टॉकिंग अबाउट द गाइडेड मीडिया, तो गाइडेड मीडिया को अगर आप चाहे केबल ले कर रहे हैं या केबल आप ओवरहेड अपने पोल्स पे लेके जा रहे हैं, वन थिंग इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि आप उसको प्रॉपरली राउट कर सकते हैं, उसको प्रॉपरली लेके जा सकते हैं अपनी मर्जी के एक ट्रैक पे, और उसमें किसी भी बिल्डिंग की बेसिकली क्या लें स्ट्रक्चर या उस बिल्डिंग का या और डिफरेंट स्ट्रक्चर जो आपके इन्वायरमेंट में मौजूद हैं उनका इफ़ेक्ट आपकी वायर पे नहीं है। लेकिन अगर आप बात करते हैं वायरलेस ट्रांसमिशन मीडियम की, देन वायरलेस ट्रांसमिशन मीडियम में ये चीज़ें बड़ी अफेक्ट करती हैं कि आपके पास बिल्डिंग्स का स्ट्रक्चर क्या है, आपके पास जो नेचुरल टेरेन है उसका स्ट्रक्चर क्या है। तो ओवरऑल ये सारे जो ज्योग्राफिकल सिचुएशन है, उसके अलावा जो आपके जो स्ट्रक्चर्स हैं आपके पास सिविल इंजीनियरिंग के पर्सपेक्टिव से बात करें, ये स्ट्रक्चर्स, ये टेरेन और ये सब की सब चीज़ें मिला के ये बहुत बड़ा जो है वो एक प्रॉब्लम एरियाज हैं कि आपकी ये सारी चीज़ें आपके वायरलेस ट्रांसमिशन को अफेक्ट करेंगी, दे आर डेफिनेटली गोइंग टू अफेक्ट इट। तो इस पर्सपेक्टिव से आप देखें तो ये चीज़ भी इम्पॉर्टेंट है। अनदर थिंग दैट मस्ट बी कंपेयर्ड व्हेन यू आर टॉकिंग अबाउट वायर्ड मीडिया एंड वायरलेस मीडिया में कि आपके पास वायर्ड मीडिया में एक ऑप्शन ये भी अवेलेबल है कि लेट्स से आपको पता है कि आपके पास एक सर्टन ज्योग्राफिकल लोकेशन पे नॉइज सोर्स मौजूद है। लेट्स से जैसे हम बार बार एग्जांपल कोट करते हैं इंडस्ट्रियल एरिया की, तो लेट्स से अगर इंडस्ट्रियल एरिया में एक सर्टन फैक्ट्री है या एक सर्टन आउटलेट है जो कि नॉइज़ ज़्यादा जनरेट कर रही है, तो आप अपनी वायर को थोड़ा सा डिस्टेंस पे अगर गुजार लेंगे तो देयर इज़ अ पॉसिबिलिटी कि आप उस नॉइज़ लेवल को कम कर सकें, उस नॉइज़ एब्जॉर्प्शन को कम कर सकें। लेकिन अगेन उसमें एडवांटेज यही है आपका कि आपके पास अगर प्रोविजन मौजूद है तो आप उस वायर को शिफ्ट कर सकते हैं। बट इफ़ यू टॉक अबाउट वायरलेस ट्रांसमिशन, और वायरलेस ट्रांसमिशन में वंस यू हैव रिलीज द सिग्नल इनटू योर एटमॉस्फेयर यू डू नॉट हैव एनी कंट्रोल ओवर इट। तो अगर उसके अंदर डिफरेंट टाइप का नॉइज़ आ रहा है, उसके अंदर डिफरेंट टाइप की इंटरफेरेंस आ रही है, ये सारे के सारे जो मसले मसाइल हैं आपके पास वायरलेस सिस्टम्स में डेफिनेटली आएंगे। तो इस पर्सपेक्टिव से ओवरऑल अगर हम सिचुएशन देखें तो वायर्ड मीडिया और वायरलेस मीडिया इन दोनों में बड़ा ग्रेट
कह लें कि एक कंपैरिजन डेफिनेटली है। तो अभी तक हमने जितनी चीज़ें देखी हैं उनमें ज़्यादातर हमने अभी देखा है कि इसके डिसएडवांटेजेस क्या हैं फॉर वायरलेस ट्रांसमिशन मीडिया के। तो अगर मैं वायरलेस ट्रांसमिशन मीडिया को अभी तक कंपेयर कर रहा था वायर्ड मीडिया के साथ, तो हमने अभी तक जनरली डिसएडवांटेज ही कंपेयर किए हैं। व्हाट वी आर गोइंग टू सी इज़ कि हमने वायरलेस ट्रांसमिशन मीडिया के डेफिनेटली एडवांटेजेस भी हैं। उसकी वजह यह है कि हम जब इतनी बड़ी सिचुएशन है हमारे पास वायरलेस ट्रांसमिशन की, डिफरेंट मोबाइल कंपनीज काम कर रही हैं, WLAN काम कर रहा है, मल्टीपल चीज़ें काम कर रही हैं, तो इट मीन्स देर आर सर्टन एडवांटेजेस एसोसिएटेड विद द वायरलेस ट्रांसमिशन। तो अगर मैं उन एडवांटेजेस को देखूँ, द फर्स्ट एडवांटेज इज़ द मोबिलिटी। और आई डोंट थिंक इसमें कोई डाउट है कि आप जब वायरलेस ट्रांसमिशन कर रहे होते हैं तो यू आर बेसिकली हैविंग ग्रेट मोबिलिटी। So again, I would like to go into the past again. So if any one of you has experienced, तो आपके पास जो लैंडलाइन पास में होता था उसके लिए आपको एक सर्टन फिजिकल स्पेस रिक्वायर्ड है। आप एक सर्टन फिजिकल स्पेस से बाहर नहीं जा सकते उस वायर्ड चैनल पे बात करने के लिए। तो अगर आपके पास वायर्ड टेलीफोन सिस्टम है तो उसके लिए आपको एक सर्टन फिजिकल स्पेस पे रुकना पड़ेगा, एज़ कम्पेयर टू योर सेल फोन्स। कि आपके पास सेल फोन हैं, आप किसी भी जगह कहीं भी बैठ के विदाउट गिविंग एनी थॉट टू कनेक्टिंग टू एनी नेटवर्क, यू आर बेसिकली टॉकिंग, यू आर बेसिकली मैसेजिंग, यू आर यूजिंग द इंटरनेट वेयर एवर यू आर। तो इस परस्पेक्टिव से वायरलेस के परस्पेक्टिव से आप देखें तो वायरलेस ट्रांसमिशन मीडियम्स gives us a great advantage, that is the mobility, that you do not need to remain confined to a certain physical space for communicating। जैसा कि एग्जांपल में अगर मैं बात करूँ तो पुरानी हमने एग्जांपल दी फॉर टेलीफोन सिस्टम के पर्सपेक्टिव से आप बात करें। तो दिस वाज वन एडवांटेज। द सेकंड एडवांटेज इज एक्सेसिबिलिटी टू डिफरेंट टेरेन। तो लेट्स से हमारे पास माउंटेनस एरिया है और उस माउंटेनस एरिया में बेसिकली हम कम्युनिकेशन करना चाहते हैं। तो अगर हम वायर्ड मीडिया वायर्ड मीडिया यूज़ करेंगे तो डेफिनेटली वी नीड टू ले द केबल और वी नीड टू पास द केबल ओवर द ओवरहेड पोल। तो दोनों तरीके, चाहे आप ग्राउंड में बरी करें चाहे आप पोल्स पे उसको इरेक्ट करें, यू आर गोइंग टू हैव डिफ़िकल्टीज इन इंस्टॉलिंग दैट काइंड ऑफ मीडियम्स। तो अगर आप कोएक्सियल केबल यूज़ कर रहे हैं या कोई और केबल यूज़ कर रहे हैं फॉर कम्युनिकेशन बिटवीन ट्रांसमीटर एंड रिसीवर एज अ वायर्ड मीडिया, तो उस पर्सपेक्टिव से आपको जो टेरेन है, स्पेशली जो आपके पास होते हैं माउंटेनस टेरेन हो गया, या आपके पास कोई ऐसी सिचुएशन जहाँ पे पॉसिबल नहीं है आपके लिए किसी भी किस्म का पोल इंस्टॉल करना या आपको केबल ग्राउंड में ले करना, तो उस पर्सपेक्टिव से आपके पास डिफ़िकल्ट टेरेन में एक्सेसिबिलिटी के लिए बहुत इजीली पॉसिबल है कि आप बजाय इसके कि आप वायर को ले करें या उसको पोल्स के थ्रू लेके जाएं, यू ट्राई टू कवर दैट एरिया वायरलेसली। तो अगर मैं मोबाइल फ़ोन कम्युनिकेशन की बात कर लें तो अब आप अगर देखें तो आपके बड़े फार ऑफ जो माउंटेनस एरिया हैं उन तमाम एरियाज़ में अब आपको मोबाइल फ़ोन के सिग्नल मिलेंगे। मोबाइल फ़ोन कंपनीज वहाँ पे ऑपरेट कर रही हैं, वायरलेसली आप कम्युनिकेट कर सकते हैं। बट इफ़ यू टॉक अबाउट द लैंडलाइन तो वहाँ पे बड़ी कम, बहुत ही कम लैंडलाइन मिलेगी, और कई एरियाज़ में तो आपको लैंडलाइन मिलेगा ही नहीं। उसकी वजह यह है कि वो टेरेन इतना मुश्किल है कि आप उसमें केबल ले कर नहीं सकते। अगेन जब आप केबल ले नहीं कर सकते और आपको केबल बिछानी ही नहीं है तो आपके पास कॉस्ट में और उस इक्विपमेंट की कॉस्ट में बेसिकली रिडक्शन हो जाएगी इफ़ यू टॉक अबाउट द केबल लेइंग। तो अगर आप वायरलेस ट्रांसमिट कर रहे हैं तो यू डू नॉट नीड टू ले एनी काइंड ऑफ केबल, यू डू नॉट नीड टू परचेज एनी काइंड ऑफ लैंड फॉर पासिंग दैट केबल, और उसके साथ साथ बाकी एसोसिएटेड इक्विपमेंट भी कम हो जाएगा। तो आपके पास कॉस्ट जो है वो काफ़ी रिड्यूस हो जाती है इन केस ऑफ वायरलेस ट्रांसमिशन। Then we have got the another advantage, that is the reduction in right of the way cost. So right of the way cost is basically that if you want to let's say lay a cable from Islamabad to Lahore and you want to lay that cable underground,
तो आपको पूरी की पूरी ज़मीन जो है वो डेफिनेटली आपकी गवर्नमेंट ओन नहीं करती, डिफरेंट लोग ओन करते हैं. सो इफ़ यू वांट टू पास द केबल थ्रू द लैंड ऑफ एनी वन, तो ज़मीन जिस ओनर की है वो आपसे डेफिनेटली डिमांड कर सकता है कि दैट आई नीड टू हैव सर्टन अमाउंट ऑफ मनी इन ऑर्डर फॉर यू टू पास दिस केबल फ्रॉम माई लैंड. तो इस पर्सपेक्टिव से आप राइट ऑफ द वे कॉस्ट ये होती है कि आप किसी की ज़मीन से कोई केबल गुजार रहे हैं तो वो उसके लिए डिमांड कर सकता है पैसे आपसे, कि चूँकि ज़मीन उसकी है तो वो क्लेम कर सकता है कि आप चूँकि मेरी ज़मीन से ये केबल गुजार रहे हैं तो आई वुड नीड सम रेंट और सम काइंड ऑफ कंपनसेशन फॉर दैट. तो राइट ऑफ द वे बड़ा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है केबल लेइंग के पर्सपेक्टिव से. तो जब आप केबल ले कर ही नहीं है तो आपकी राइट ऑफ द वे कॉस्ट जो है वो बड़ी रिड्यूस हो जाएगी. तो इस पर्सपेक्टिव से आप देखें तो ये एक और बहुत बड़ा एडवांटेज है कि आपको केबल ले नहीं करनी, तो उसके लिए इक्विपमेंट और केबल लेइंग कॉस्ट भी कम होगी और उसके साथ साथ राइट ऑफ द वे कॉस्ट भी कम होगी कि आपको लोगों को पैसे नहीं देने पड़ेंगे अपनी केबल को गुजारने के लिए. So this was basic comparison between the wired and wireless media in terms of advantages and disadvantages.